टीपू सुल्तान उस समय ब्रिटिश राज से हारे और उनके हारने के बाद ब्रिटिश ने जब अपनी आर्मी और अपने ऑफिसर्स को स्टेशन किया श्रीरंगपट्टनम में, वहां कुछ समय तक तो जश्न चले, कुछ हफ्तों तक जश्न चले, लेकिन उसके बाद ब्रिटिश सरकार ने यह नोटिस करना शुरू किया कि उनके ऑफिसर्स बीमार पड़ने लगे हैं। उनके ऑफिसर्स को मलेरिया होना शुरू हो गया था और इसी वजह से, क्योंकि श्रीरंगपट्टनम एक मार्शी लैंड है, वहाँ ज़मीन पर पानी, ज़मीन में ऐसी जगहें बहुत हैं जहाँ मच्छर पनप सकता है, तो उन्होंने अपने ऑफिशियल काम को श्रीरंगपट्टनम से हटाकर बेंगलोर में स्थापित किया। लेकिन बेंगलोर में भी स्थिति ज्यों की त्यों बनी रही, ऑफिसर्स बीमार होते रहे और जो ऑफिसर्स थोड़े बहुत ठीक होते तो नए ऑफिसर्स बीमार पड़ जाते, काम में बहुत रुकावट आने लगी। इसी दौरान यूरोपियन साइंटिस्ट्स ने क्विनीन के साथ कुछ एक्सपेरिमेंट किए और उन्होंने बताया कि क्विनीन जो है वो मलेरिया के लिए एक असरदार दवाई हो सकती थी। ब्रिटिश ऑफिसर्स को क्विनीन पिलाना शुरू कर दिया गया। सुब्रमण्यम स्वामी ने अभी हाल ही में अपने ट्विटर अकाउंट से ये कहा कि ऑस्ट्रिया की सरकार ने अपनी नेशनल सिक्योरिटी को देखते हुए 7 मस्जिदों को बंद कर दिया और 60 से ऊपर इमामों को निकाल दिया है। इस ट्वीट का असर कुछ इस प्रकार हुआ कि जावेद अख्तर साहब ने अपने ट्विटर हैंडल से सुब्रमण्यम स्वामी को इशारा करते हुए लिखा कि हाँ, बिल्कुल ये उसी तरीके से हुआ है जिस तरीके से आपको हार्वर्ड से निकाल दिया गया और मुझे लगता है कि आप इसको डिजर्व करते थे और जिस तरीके से आप इसे डिजर्व करते थे, मुझे पूरी उम्मीद है कि इन इमामों को जिनको निकाला गया है ये भी इसे डिजर्व करते होंगे। इसके आगे जावेद अख्तर साहब लिखते हैं कि सुब्रमण्यम स्वामी और ये इमाम, ये दोनों एक ही किस्म के लोग हैं, ये दोनों के दोनों समाज में हेटेड फैलाने का काम करते हैं। इसके लिखते ही पूरे हिंदुस्तान से जावेद अख्तर साहब की खिंचाई शुरू हो गई। ट्विटर पे उनको बहुत बुरी तरीके से लताड़ा गया, लेकिन इस ट्वीट पर फिर सुब्रमण्यम स्वामी का कोई रिस्पांस नहीं आया। परंतु सुब्रमण्यम स्वामी ने एक अलग ट्वीट करके लिखा है, क्या मुझे डी ग्रुप दर्शकों के नॉलेज के लिए बता दें, इस ग्रुप को कहा जाता है जो दाऊद इब्राहिम द्वारा हैंडल होता था, एक डी कंपनी इस डी ग्रुप का दूसरा नाम है। तो सुब्रमण्यम स्वामी कहते हैं कि क्या मुझे उस व्यक्ति के सवालों का जवाब देना चाहिए ट्विटर पे जो कि डी ग्रुप के इंटरेस्ट्स को मद्देनजर रख के जेट एयरवेज को बर्बाद करने में सहयोगी था। और उसके आगे अपने अंदाज में लिखते हैं कि आप मेरी पीआईएल के डिसीजन का इंतजार कीजिए, वो पीआईएल जो कि मैंने जेट एयरवेज और एतिहाद की डील के विषय में सुप्रीम कोर्ट में दायर किया। मैं आपको यहाँ पर यह बताना चाहूंगा कि जब जावेद अख्तर साहब राज्यसभा से एक मनोनीत एमपी थे, उस समय उन्हें जेट एयरवेज के डायरेक्टर्स में से एक डायरेक्टर बना के शामिल किया गया था। और सुब्रमण्यम स्वामी ये पूछते हैं कि उनकी ऐसी कौन सी कैपेबिलिटी थी जिसके आधार पे उन्हें जेट एयरवेज का डायरेक्टर बनाया। सुब्रमण्यम स्वामी से पंगा लेना किसी को भी अभी तक जचा नहीं है। देखते हैं इस कहानी का अंत क्या होता है। नमस्कार, जय हिंद। मैं अनुपंत स्वागत करता हूं आपका मिस फायर के इस चौथे एपिसोड। मिस फायर के इस चौथे एपिसोड में हम आज बात करेंगे किस तरीके से कोविड-19 ने हमें अपनी स्थिति का परिचय दिया। देखिए, हिंदुस्तान 2014 से यह सुनते आ रहा है, कुछ बदलाव देखते भी आ रहा है जो आम जन के अंदर एक भावना उत्पन्न कर रहा है कि हम इंटरनेशनली कहीं खड़े होते हैं, हमारी एक पहचान बन चुकी है। लेकिन कोविड-19 ने इन सब बातों को सिरे से खारिज कर दिया है। कोविड-19 के इस महामारी ने हमें बताया कि कैसे एक सरकार इतनी एफिशिएंट नहीं थी कि वो एक प्रोटेस्ट जो कि क्रिमिनल नेचर लेता जा रहा था और देश की राजधानी में हो रहा था, उसको बंद कराने में सरकार बिल्कुल नाकाम रही। और किस तरह से कोविड-19 के इस महामारी के दौर पर वो प्रोटेस्ट एकदम शांत हो गए। कोविड-19 ने हमें ये भी बताया कि हमारी सरकार अभी भी जस्टिस को सड़क पर पहुंचाने में कुछ हद तक नाकाम ही रही। सरकार के मना करने के बावजूद भी जिस तरह सड़कों के किनारे और कई रिलीजियस मीटिंग्स में लोगों की भरमार रही, वो ये
प्रत्यक्ष रूप से दिखाती है कि सरकार कहीं ना कहीं फेल है। हमें ये भी देखने को मिला किस तरीके से सरकार की चेतावनी की अनदेखी करने के बावजूद और सरकार के आरोपियों के खिलाफ समन्स निकालने के बावजूद भी वे आरोपी अभी भी पुलिस की गिरफ्त से बाहर हैं। किस तरीके से एक इतने खतरनाक समय में एक हुजूम लगाने वाला व्यक्ति जिसके खिलाफ सरकार ने ऑर्डर निकाल दिए हैं, जिसे पकड़ने के लिए सरकार ने ऑर्डर्स निकाल दिए हैं, वो अभी भी पुलिस की गिरफ्त से बाहर है। तो ये प्रत्यक्ष रूप से यह दिखाता है कि जस्टिस सिस्टम जो है वो कहीं ना कहीं उस हिसाब से काम नहीं कर रहा है जिस हिसाब से लोगों को उससे उम्मीद थी। छोटे छोटे केसेस में लोग पकड़े भी जाते हैं, छोटे छोटे केसेस में या एक छोटे से चालान के चक्कर में लोगों के साथ कई बार उनके साथ बड़े अत्याचार भी हुए हैं। लेकिन जब इतना बड़ा क्राइम हो रहा हो के बाद भी उस व्यक्ति को जो उसका मुख्य आरोपी है उसको पुलिस ना पकड़ पाए, ये चिंताजनक सवाल। कोविड-19 ने हमें यह भी बताया है कि किस तरीके से हमारी स्थिति आज भी इंटरनेशनली वैसी ही है जैसे कई साल पहले। जिस तरह कई साल पहले हेडली को हिंदुस्तान अमेरिका से वापस नहीं ला पाया था, उसी प्रकार आज इंटरनेशनली जब अमेरिका के सो कॉल्ड दोस्त कहे जाने वाले हिंदुस्तान को धमकी मिलती है तो अगले ही दिन एक डिसीजन होता है। हिंदुस्तान ने कई सारी दवाओं के एक्सपोर्ट पर पाबंदी लगा दी थी, यह देखते हुए कि स्थिति पूरे देश विदेश में खराब है। कोरोना वायरस की वजह से दवाइयों की आपूर्ति करने के लिए हिंदुस्तान ने यह बैन दवाइयों के एक्सपोर्ट पे लगाया था। लेकिन अमेरिकी प्रेसिडेंट के एक धमकी भरी भाषण के बाद हिंदुस्तान ने एक ऐसा डिसीजन लिया अगले ही दिन कि सारे बैन हटा दिए गए। हिंदुस्तान ने दवाइयां सप्लाई करनी शुरू कर दी, ये कहते हुए कि हिंदुस्तान में हमने ये चेक कर लिया है या हमारे पास सफिशिएंट डेटा है जो ये बताता है कि हम अपनी दवाइयों की आपूर्ति कर देंगे और अब हम इसको आगे बाहर भेज सकते हैं। अगर ये बात सब कुछ सोच समझ कर हुई है, अपना पूरा डेटा कैलकुलेट करके हुई है या पूर्ण आकलन के बाद हुई है तो ये बहुत अच्छी बात है। ये पहली बार होगा कि हिंदुस्तान ने इतनी जल्दी किसी बात पर एक्शन लिया। इससे पहले तो इतनी जल्दी एक्शन या तो आजम साहब की भैंस ढूंढने में हुआ था या मोदी साहब की भतीजी का पर्स गायब होने के टाइम पे पुलिस एक्शन में आई थी। तो कहीं ना कहीं हमारी हालात वैसे ही हैं। दूसरी ओर चाइना ने हमारे नेबर्स को एक गिफ्ट दिया है। उन्होंने N95 मास्क के बदले अंडरगारमेंट्स के मास्क भेज दिए हैं और हम इसी बात पर खुश हैं। लेकिन एक चिंताजनक स्थिति जिसकी तरफ हम आपको ले जाना चाह रहे हैं वो यह है कि हमारी जीडीपी जो है वह कोरोना की वजह से भी गिरी है, कोरोना से पहले भी गिर रही थी और जब ये स्थितियां थोड़ी सुधरने लगेंगी बहुत मुमकिन है कि हमारे काफी सारे लोग इकोनॉमिकली अनस्टेबल हों। तो आप अपनी जॉब्स के बारे में ध्यान रखें, कोशिश करते रहें कि आप अपने आप को स्टेबलाइज कर सकें। आगे चलते हुए आपको ये भी बता दें कि चाइना ने अभी एक ऑफिशियल वार्निंग जारी करी है। चाइनीज ऑफिशियल वार्न्स ऑफ क्लस्टर कोविड-19 केसेस अमिड फियर ऑफ रीबाउंड। हम बात कर रहे थे कि चाइना कोविड-19 से या कोरोना वायरस से एक तरह से मुक्त होता जा रहा है, ऐसा नहीं है, अभी भी डर वहां पे बना हुआ है। आगे एक बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी में भेजी है कर्नल बलबीर परमार ने। कर्नल साहब ने बताया है किस तरीके से हम बैंगलोर को और टीपू सुल्तान को, विजय माल्या को आपस में कनेक्ट करके देख सकते हैं। जैसे कि आजकल हाइड्रोक्सी क्लोरोक्वीन की एक बहुत ही बड़ी डिमांड चल रही है, हिंदुस्तान से कई सारे देश ले रहे हैं। अमेरिका ने अभी हाल फिलहाल में एक धमकी जारी की थी जिसके बाद हिंदुस्तान ने वापस अपने एक्सपोर्ट्स खोल दिए हैं और उसके बाद हिंदुस्तान की कई जगहों पर तारीफ भी हुई है। बल्कि पीएम साहब को तो हनुमान की तरह प्रेजेंट भी किया। ब्राजील ने बोला है कि पीएम ने बिल्कुल एक हनुमान का काम किया है। एक ऐसी ही स्टोरी है 1799 में। टीपू सुल्तान उस समय ब्रिटिश राज से हारे और उनके हारने के बाद ब्रिटिश ने जब अपनी आर्मी और अपने ऑफिसर्स को स्टेशन किया श्रीरंगपट्टनम में, वहां कुछ समय तक तो जश्न चले, कुछ हफ्तों तक जश्न चले, लेकिन उसके बाद ब्रिटिश सरकार ने यह नोटिस करना शुरू किया कि उनके ऑफिसर्स बीमार पड़ने लगे हैं। उनके ऑफिसर्स को मलेरिया होना शुरू हो गया था और इसी वजह से, क्योंकि श्रीरंगपट्टनम एक मार्शी लैंड है, वहाँ जमीन में ऐसी जगहें बहुत हैं जहाँ मच्छर पनप सकता है, तो उन्होंने अपने ऑफिशियल काम को श्रीरंगपट्टनम से हटाकर बेंगलोर में स्थापित किया। लेकिन बेंगलोर में भी स्थिति ज्यों की त्यों बनी रही, ऑफिसर्स बीमार होते रहे और जो ऑफिसर्स थोड़े बहुत ठीक होते तो नए ऑफिसर्स बीमार पड़ जाते, काम में बहुत रुकावट आने लगी। इसी दौरान यूरोपियन साइंटिस्ट्स ने
क्विनीन के साथ कुछ एक्सपेरिमेंट किए और उन्होंने बताया कि क्विनीन जो है वो मलेरिया के लिए एक असरदार दवाई हो सकती थी। ब्रिटिश ऑफिसर्स को क्विनीन पिलाना शुरू कर दिया गया, लेकिन क्विनीन का टेस्ट इतना बुरा था, इतना कड़वा होता है कि लोगों ने ज़्यादातर कोशिश करी कि वे इसे ना पिएं और उसको वो रिजेक्ट करते थे। तो बाय फोर्स, बाय ऑर्डर ब्रिटिश आर्मी ने ये मुनासिब समझा कि वे सभी ऑफिसर्स को और अपने सभी सोल्जर्स को ज़बरदस्ती क्विनीन पिलाएंगे। इसी दौरान जब क्विनीन को बाय द वे टॉनिक वाटर भी कहा जाता था, तो इसी दौरान एक टेस्ट चल रहा था, साथ साथ में एक्सपेरिमेंट्स होते रहते थे। तो एक एक्सपेरिमेंट से पता चला कि जुनिपर से बनी अल्कोहल के साथ अगर क्विनीन को पिया जाए तो उसका टेस्ट खराब नहीं रहता, बिटर नहीं रहता, वो एक थोड़ा सा मीठा मीठा सा टेस्ट हो जाता है। ये जुनिपर अल्कोहल जिन कहलाता है। और आपने बहुत ही प्रचलित ये बात सुनी होगी कि जिन एंड टॉनिक दे दिया जाए। तो जिन आपकी वो शराब थी जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, और टॉनिक वाटर आपका क्विनीन था। ब्रिटिश सरकार ने राशन के तौर पर ब्रिटिश ऑफिसर्स को ये क्विनीन वाटर देना शुरू किया, और जिन भी। इसके लिए उन्हें ब्रूरीज खोलनी पड़ी। तो बैंगलोर के आसपास के एरियाज में काफी सारी ब्रूरीज खोली। इसके बाद जब हिंदुस्तान आजाद हुआ तो आजादी के समय विट्ठल माल्या ने ये सारी ब्रूरीज अंग्रेजों से लेकर एक यूनाइटेड बेवरेजेस का निर्माण किया। जी हाँ, विट्ठल माल्या विजयमाला के पिताजी थे, और इसी तरीके से टीपू सुल्तान, कोविड-19, बैंगलोर, मैसूर आपस में इंटरकनेक्टेड है। धन्यवाद कनल साहब आपकी इस स्टोरी के लिए। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलेंगे मिस फायर के अगले एपिसोड में। तब तक के लिए जय हिंद।